तो आज दोपहर के लंच में थी कोढ़ा और लौकी की सब्ज़ी, पूड़ी, चावल और मीठी बूंदी। इसके बाद हमने इन सबको पैक कर दिया। सबसे पहले कोढ़ा की सब्ज़ी पैक की। सब्ज़ी पैक करने के बाद हमने बूंदी पैक की, मीठे में बूंदी थी। उसके बाद हमने कचौड़ी पैक की। कचौड़ी पैक करने के बाद हमने चावल पैक किया। That's it for today's video. I hope you like the video. Please do subscribe to my channel.